का फायदा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे सर्विस फिशिंग चैनल पे। आज हम लोग अपने खेत की तरफ आए हैं। ये देखिए, यहाँ ये अपना ही धान का खेती है और यहाँ पर बगल में एक छोटी सी बहुत पतली सी नहर है। मैं आपको दिखाता हूँ नज़दीक जाके। ये देखिए, वही नाला बना के खेतों में सिंचाई की जाती है। तो खेतों में जब भी बारिश के समय में जो मछलियाँ आ जाती हैं ना, वो नालों में से चढ़ के फिर इस नहर में आ जाती हैं। तो इस नहर में जितनी मछलियाँ रहती हैं और इसमें ट्रैप में लगाने पर इसी में पड़ती हैं। तो आज हम लोग यहीं पे लगाएंगे अपना ट्रैप। यहाँ पे देखते हैं कहाँ पे थोड़ा कम पानी रहेगा, जहाँ पे वहीं पे बांध लगाते हैं और बांध लगा के फिर अपना ट्रैप लगाएंगे। देखिए ये वाला, ये इसमें मछली जाने का रास्ता है। देखिए, ट्रैप रुक नहीं रहा है दोस्तों, पानी का प्रेशर बहुत ही ज़्यादा है। चलिए देखते हैं कितना टाइम तक रुकता है ये। ये इसके पीछे सपोर्ट लगा दे रहे हैं ताकि पानी के प्रेशर से ट्रैप गिर ना जाए। तो प्रेशर देख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा है। देखते हैं ट्रैप कब तक टिकता है यहाँ पे और कितनी मछलियाँ पड़ती हैं। लइका बोलिए कि नहीं।
यही था। नहीं, हाँ मछली वाली थी। ये छोटकी टेढ़ा हुआ अभी देखो ये। सब जाम के लो तो वह नहीं को सब घेरा है झाड़ दो। ये मत लाओ भेजे पे। कहाँ नंबर पे ले गए? ओए गिरा गया सामने। कहाँ गिरी तो धुआं तो ना कि गिरी है तो गिरी ना भेरी। वहाँ ना ऊपर ना ले ले चलो ऊपर ना फटल का ना बंद कर दी लौका ला मैं देखो।